बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज घर में एक ऐसा सिरप तैयार करेंगे जो कि झटपट तैयार होगा। घर में वो हर चीज़ मौजूद होगी जिससे ये सिरप तैयार करेंगे और छोटे बच्चे से लेके बड़ों तक ये इस्तेमाल कर सकते हो। खांसी में बहुत काम आने वाली चीज़ है। इमरजेंसी जैसे खांसी है, बच्चे को ज़ुकाम रेशा है, तो आप ये सिरप तैयार करें और झटपट तैयार करके बच्चे को दें। तो बहुत ही मुफीद ये चीज़ है। ये आपने ज़रूर पूरी वीडियो देखनी है। जो बच्चों वाले हैं वो भी लें, बड़े हैं तो वो भी लें। तो शुरू करते हैं अपनी रेमेडी। ये मेरे पास है हनी मेरे पास है फुल टेबल स्पून, एक बड़ा टेबल स्पून। इससे मैं 1 टीस्पून लूँगी। ये चंद दिनों के बच्चों का है। जैसे शुरू में बच्चे को खांसी ज़ुकाम हो, रेशा हो, तो आप 1 टीस्पून लें और जो फ्लेम है वो ज़ीरो पे रखें और छोटा बर्तन लें, क्योंकि छोटा सा बर्तन होगा जो कि हमने रेमेडी शुरू करनी, तो छोटे से बर्तन में काफ़ी है। मैंने इसमें नमक डाल दिया है 1 पिंच, छोटा पिंच, जैसे फुल भर के नहीं, बहुत छोटा सा पिंच इसमें नमक गया। 1 टीस्पून हनी है इसमें और ज़ीरो फ्लेम पे इसे हमने पकाना है। तेज़ पे रखना नहीं है, ना हनी को हमने जलाना है। चम्मच से मिक्स करेंगे, चम्मच से आपने इसे चलाते रहना है। साइडों से अगर जलेगा ना तो वो भी ख़राब है, तो उससे जायका भी सही नहीं और वो जल के ज़ाहिर है कि इसकी जो तासीर है वो ख़त्म हो जाएगी। इसलिए आपने चम्मच से बार बार चलाते रहना है ताकि साइडों से हनी हमारा जले ना। और नमक के साथ इसे तब तक पकाना है कि जब तक कि ये इसका कलर चेंज ना हो। वो चेंज कब होगा कलर, मैं आपको दिखाती हूँ मुसलसल चम्मच चलाते चलाते। अक्सर मुझे कमेंट में आता है कि छोटे बच्चों के लिए क्या करें। काफ़ी रेमेडी मैंने बच्चों की दी हुई है, बहुत छोटे से बच्चों की, बड़े बच्चों के लिए, और ये भी छोटे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। जितने बड़े होते हैं, जैसे आम हमारे बुज़ुर्ग हैं, उन्हें खांसी है, सीने पे दर्द हो रही है, सर्दी है, तो उसकी वजह से भी आप काफ़ी तकलीफ़ में होते हैं, तो आप ये रेमेडी तैयार करें। घर में आपके पास हनी भी है, नमक भी है, निकालें और तैयार करके बनाएं। ज़रूर आपने ये रेमेडी तैयार करनी है। चम्मच से बार बार मैं चला रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ मुसलसल, इसलिए कि कोई गलती ना हो, जले ना। जलेगा तो हमारा पूरा सिरप जो है वो ख़राब हो सकता है। और इसमें थोड़ा सा गाढ़ापन आ चुका है, लेकिन अभी ये तैयार नहीं हुआ। तो ये रेमेडी आपने ज़रूर ट्राई करनी है। जब ट्राई करें तो मुझे कमेंट बॉक्स में आके बताना है। जिनके छोटे बच्चे हैं वो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनके लिए भी ख़ास है कि आप बच्चों को ये सर्दी में ज़रूर दें। हनी तो हम देते ही रहते हैं बच्चों को, अगर इस तरह सिरप बना के रख लें तो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा उन सब छोटे बच्चों के लिए। तो माँओं को चाहिए कि ये सिरप बनाएं और बच्चों को दें। नुकसान इसका कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये हमारे पास है हनी और नमक, कुछ भी नहीं, तो नुकसान कोई नहीं होगा। आप ज़रूर दें। जो ब्लड प्रेशर के लोग हैं तो नमक बहुत चुटकी भर है तो कोई नुकसान नहीं। अगर आप टेबल स्पून डाल रहे हैं तो ब्लड प्रेशर है तो हाफ़ पिंच आप नमक डाल लें, बाकी पानी डालना है। इसमें कोई और कोई चीज़ नहीं इसमें जाएगी। तो क्यों ना फिर आप ट्राई करें सब, और घर में बैठे बिठाए आपको ये सिरप मिलेगा और बहुत ही फ़ायदेमंद। हनी का कलर चेंज हो चुका है, जलाया नहीं है मैंने, और इसको इतना ही आपने रखना है। और पानी तकरीबन 3 से 4 टेबलस्पून मैंने इसमें शामिल किया है। और मैं आपको दिखाती हूँ कि हनी अब कैसे हो चुका है। ये इस तरह करके गाढ़ा सा होना चाहिए, तभी आपने पानी डालना है, जलाना भी नहीं है। गोल्डन सा कलर आएगा इस पानी का, जो कि हमारे लिए एक दवाई के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। फ़ायदेमंद है। अक्सर सिरप हम बाज़ार से लेते हैं, तो आप ये ज़रूर ट्राई करके देखना है। बहुत मुफीद और फ़ायदेमंद, बग़ैर नुकसान के, कोई नुकसान नहीं है। 1 टेबलस्पून मैंने और इसमें पानी शामिल किया, तकरीबन 5 टेबलस्पून हो चुके हैं। अगर आप 1 टेबलस्पून हनी ले रहे हैं तो पानी को डबल कर दें। ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं तो नमक थोड़ा पिंच डाल दें, बस इतना है। लेकिन इसी तरह टोटल रेमेडी तैयार करनी है जिन्होंने ज़्यादा करना है। अगर ज़्यादा बना के 3 से 4 दिन के लिए रखना चाहते हैं तो भी सही है, ये आपकी मर्ज़ी है। लेकिन ज़्यादा लंबे अरसे के लिए नहीं, 2 दिन 3 दिन पिएँ। फ़ायदा हुआ है तो ठीक है, अगर नहीं हुआ तो आप दोबारा इसे आप बना सकते हो। और ये मैंने चूल्हा बंद कर दिया था, जब पानी डाला और चम्मच से चलाती रही और ठंडा हो चुका है। अब इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट करते हैं। बहुत थोड़ा सा बना है छोटे बच्चे के लिए, जैसे कि 1 से 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन का बच्चा हो, ज़ुकाम हो रहा है, रेशा हो रहा है। छोटे बच्चे को सर्दी ज़्यादा लगती है तो उसे ठंड ज़्यादा लगने का खदशा होता है, तो आप उससे बच्चे को ये दें। जितना हो सके थोड़ा सा दे दें, जितना बच्चे को दे सकते हैं। ये जो है ना, ये आप ये टोटल जो है ना 2 दफ़ा कर लें बच्चे के लिए।
यानी कि ज़्यादा ज़ुकाम है ना तो 3 से 4 घंटे के बाद दे दें थोड़ा सा। दिन में 3 से 4 बार आप दे सकते हो बच्चे को थोड़ा-थोड़ा सा, जितना बच्चा ले सके। छोटा बच्चा चंद दिनों के बच्चों की बात कर रही हूँ। बड़ा बच्चा है तो आप इसे हाफ़ टेबल स्पून कर लें और दिन में उसे 3 दफ़ा दें। ज़्यादा तबीयत ख़राब हो, अगर फ़ौरन ठीक हो जाता है बच्चा तो फिर भी थोड़ा बहुत बच्चे को देते रहें, नुकसान नहीं है। सर्दी में ये हीट अप जिस्म को करेगा, ज़ुकाम को रोकेगा, खांसी को रोकेगा, सीने पे जो दर्द होती है सर्दी की वजह से जमाव हो जाता है वो भी साफ़ करेगा। बड़े से 2 से 3 टेबलस्पून ले सकते हैं दिन में, एक दफ़ा 2 से 3 टेबलस्पून, और दिन में लें 2 दफ़ा या 3 दफ़ा। रात को सोते वक़्त ज़रूर लें, इससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। आप कलर देखो कितना अच्छा कलर आया है, ऐसे कि कोई जैसे बाज़ार से सिरप मिलता है आपको, और कितनी जल्दी झटपट तैयार हुआ है। ज़रूर ट्राई करना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो बेल है आप ज़रूर प्रेस किया करें, उसी से ही आपको नोटिफिकेशन। आप अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें, और हो सके तो फॉलो कर लें। आप सबका बहुत शुक्रिया लाइक करने का। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।